टीवी की खुबसूरत एक्ट्रिस में से एक शुरेनु पारे की इन दिनों अपनी शादी की तयारियों में काफी बिजी चुल रही है शुरेनु जलती अपने लॉंग टाइम बॉइफ्रेंड अक्षे महात्रे के साथ अपनी जिन्दगी की शुरुआत करेंगी जिसके लिए आक्ट्रिस काफी ज्यादा एक्साइटेड है शुरेनु ने कुछ टाइम पहले ही अपने खास दोस्त के साथ बैचलर पार्टी भी एंचॉई की जिनकी तस्वीरे सोशल मीडिया पर काफी वाइरल हुई वही अब अक्ट्रिस ने शादी से पहले की फ़ंक्शन की तय्यारिया शुरू करती है शुरू पारit के संगी सेरेमनी से लेकर शादी तक के बेहत खास इंतिसाब किये गए है जो उनकी शादी को काफी ट्रेंड बनाने वाला है जहां श्रेनू ने अपने संगी सेरेमनी की कुछ छलकिया दो शेर कर दी हैं जहाँ पर कई लोग डांस करने वाले हैं और इस मौके के लिए प्रैक्टेस एक्ट्रूस के घर पर शुरू हो गए जरसल श्रेनू पारिक ने अपने उफिशल इंस्ट्रगाम अकाउंट पर एक तस्वीर शेर की जिसमें आक्ट्रूस के संगी सेरेमनी की तैयारिया होती दिख रही हैं इस तस्वीर में चार लोग देख रहे हैं जिसमें एक डांस को रिग्राफर हैं और उसने एक लड़की का हाथ पकड़ा है वह एक लड़का उनका वीडियो बना रहा है इस तस्वीर से साफ है कि श्रेनू पारिक की संगी सेरेमनी के लिए डांस प्रेक्टेस जोरो सोरो से चल रही है और इसमें आक्ट्रूस का भी शानदा डांस होने वाला है आपको बता दे कि श्रेनू की संगी सेरेमनी में सुर्भी चान ना, मांसी श्रिवास तब रंग जमा सकती है क्योंकि ये दोनों ही श्रेनू की बेहधी खास दोस्त है जो उनके साथ सीरियल इश्क बास में भी काम कर चुकी है वह आपको बता दे कि श्रेनू की शादी का फंक्शन तीन दिनों तक चलेगा खबरे है कि वो अपने करीबी दोस्तों और परिवार वालों की मौजूद्गी में अपने होम टाउन वडोत्रा में शादी करेंगी ये शादी पूरी गुच्राती रीती रिवास से ही होगी यानि कि वो एक गुच्राती ब्राइडल के रूपे आप सभी के सामने नज़र आएंगी और ये शादी बेहत ग्रेट होने वाली है बतादी कि श्रेनु पारिक ने काफी दिल्चस्प अंदास में अपनी और अक्षे महातरे की शादी का एलान किया था एक्ट्रस के शादी की भनक फांस को पहले ही लग गई थी लेकिन श्रेनु ने सोशल मीडिया पर एक तस्वीर शेर कर फांस को ये गुड नियूज दे थी श्रेनु ने अपने और अक्षे के हाथ की एक तस्वीर शेर की थी जिसके साथ एक्ट्रस ने बताया था 45 दिनों में उनकी शादी होने बादी है हलांकि अब तक श्रेनों ने अपनी शादी की तारीक का खुडासा नहीं किया लेकिन फांस को जल दी इस बारी में पता भी चल जाएगा